there's a सीक्रेट तो मैं आपको बाद में बताऊंगी, पर सभी लोग कैरियर एक्सपर्ट एसी के बारे में ही क्यों बात कर रहे हैं? आई डोंट नो, आई वाज सो क्यूरियस टू नो कि मैं पहुंच गई एंटरप्राइज। नाउ दिस इज वन ऑफ द बेस्ट फीचर ओरिएंटेड एसी इन द मार्केट, जिसमें एक्स लाइन डिस्प्ले है जो शो करती है रियल टाइम एनर्जी कंजम्पशन, जिससे आपको पता लगेगा कि एसी कितना पावर यूज कर रहा है। इस एसी में आपको मिलता है अट्रैक्टिव कैशबैक अप टू 2500 का और फिक्स्ड ईएमआई और 5 साल की वारंटी भी। है ना कितने कमाल का ऑफर? और ये एसी इतना पावरफुल है कि बाहर की 55 डिग्री सेल्सियस की गर्मी के भी छक्के छुड़ा देगा। ये इतना फास्ट है दैट इट हैज़ अ 5910 वाट पावर। ऐसे ही थोड़ी इसे फादर ऑफ कूलिंग कहते हैं। इसमें वाईफाई भी है दैट सपोर्ट्स गूगल होम एंड एलेक्सा। अब एक एसी में इससे ज़्यादा और क्या ही चाहिए? Now I get it. The Carrier Expert AC is not just smart, it's expert in cooling, saving, and style. Don't wait. Visit the Enterprise and check out the Carrier Expert AC and stay cool like a pro. And here is the secret reveal. With one AC, you get this watch free. For more details, you can check out the caption.